Good afternoon class. Today I am going to take class on fundamentals of nursing and the topic is nursing process. So in previous class I had taught you about the second component of nursing process, which is nursing diagnosis. So now I will teach you about the third component of nursing process, which is planning. So what is planning? Planning is the third phase of nursing process, in which the nurse and client develop client goals or desired outcomes and nursing strategies to prevent, reduce or alleviate the client's health problem. So planning kya hai? It is the third phase or component of nursing process. Isme kya kiya jata hai? Develop kiya jata hai client goals ya fir desired outcomes. So client centered goals ya desired ya fir expected outcome ko develop kiya jata hai aur nursing strategies ko develop kiya jata hai. Kyun kiya jata hai? Client ka health problem ko prevent ya fir reduce karne ke. So the definition of planning. Planning is a category of nursing behaviors in which client-centered goals and expected outcomes are established and nursing interventions are selected. यह क्या है? Third phase है nursing process का. इसमें क्या किया जाता है? Client-centered goal और expected outcomes को establish किया जाता है या फिर develop किया जाता है और जो nursing interventions या फिर nursing strategies होते हैं उसको select किया जाता है. Next is, what are the types of planning? There are three types of planning. First is initial planning, second is ongoing planning, and the third is discharge planning. So what is initial planning? It should be initiated as soon as possible after the initial assessment. Initial assessment ya fir starting mein jab bhi hum patient ka assessment karte hain, after that jo bhi planning hum initiate karte hain ya fir start karte hain usko hum bolte hain initial planning. Then ongoing planning, it occurs at the beginning of a shift as the nurse plans the care to be given that day. Yeh kya hai? It is ongoing ya fir continuous planning hai ya fir continuous process hai. Matlab jo bhi planning kiya jata hai wo continuous hota hai. Then the last is discharge planning. It begins at first client contact and involves comprehensive and ongoing assessment to obtain information about the patient's ongoing needs. इसमें क्या होता है? Planning for needs after discharge. After discharge जो भी needs होते हैं वो हम plan करते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम? Discharge planning. So these are the three types of planning. First is initial, second is ongoing, and last one, third is discharge. Next is planning process. It includes setting priorities. First, we have to set the priorities. Second is establishing client goals or desired outcomes. Third is selecting nursing interventions and activities. Last, fourth is writing individualized nursing interventions on care plans. First is setting priorities. ये आपका planning process है. इसमें the nurse begin planning by deciding which nursing diagnosis requires first attention and which second and so on. इसमें क्या होता है? According to nursing diagnosis जो भी आपका interventions होता है वो plan किया जाता है, मतलब priority के हिसाब से जो भी आपका ये यहाँ नीचे example भी दिया है. Nurses frequently use Maslow's hierarchy of needs which when setting priorities. जो आपका मैस्लो हायरार्की में भी बताया गया है, जो मैस्लो हायरार्की मॉडल है उसमें भी बताया है, बेसिक नीड्स है, साइकोलॉजिकल नीड्स है या फिर सेल्फ फुलफिलमेंट होते हैं वो आपके अकॉर्डिंग टू दिस जो आपका इंटरवेंशंस होते हैं वो सेट किए जाते हैं या फिर प्लान किए जाते हैं. जैसे कि बेसिक नीड्स में आते हैं आपका फिजियोलॉजिकल नीड्स होते हैं, सेफ्टी होते हैं, फिजियोलॉजिकल सेफ्टी नीड्स में आते हैं आपका फूड, एयर, शेल्टर, ये सब रहते हैं. इसके हिसाब से आपके जो भी इंटरवेंशंस होते हैं वो प्लान किए जाते हैं. सेकंड इज एस्टैब्लिशिंग क्लाइंट गोल्स और डिजायर्ड आउटकम्स. इन दैट आफ्टर एस्टैब्लिशिंग प्रायोरिटीज द नर्स सेट गोल्स फॉर ईच नर्सिंग डायग्नोसिस. गोल्स में भी शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म. इसमें क्या होता है? प्रायोरिटीज एस्टैब्लिश करने के बाद आफ्टर ईच नर्सिंग डायग्नोसिस नर्स क्या करती है? एक गोल सेट करती है और जो गोल होता है वो शॉर्ट टर्म भी हो सकता है या फिर लॉन्ग टर्म भी हो सकता है.
गोल क्या है आपका? ब्रॉड एक्शन होता है, और डिजायर्ड आउटकम क्या होता है आपका? स्पेसिफिक एक्शन होता है। यहाँ पे एग्जाम्पल दिया है प्रॉब्लम ऑफ द पेशेंट, पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है? इनफेक्टिव एयरवे क्लियरेंस पेशेंट का प्रॉब्लम है, तो गोल क्या होगा उसका? अचीव एयरवे क्लियरेंस, मतलब एयरवे क्लियर नहीं है तो आपको क्या करना है? एयरवे को क्लियर करना है। और डिजायर्ड आउटकम में क्या होगा आपका? लंग्स विल बी क्लियर टू ऑस्कल्टेशन ड्यूरिंग एंटायर पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड, मतलब जो भी पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड रहेगा जब उस टाइम पे जब हम लंग्स को ऑस्कल्टेट करेंगे तो क्या होगा? लंग्स विल बी क्लियर। वैसे ही सेकेंड एग्जाम्पल भी दिया है आपका, पेशेंट का प्रॉब्लम है इम्पेयर्ड न्यूट्रिशनल स्टेटस, पेशेंट का न्यूट्रिशनल स्टेटस इम्पेयर्ड है, तो हमारा गोल क्या होगा? इम्प्रूव न्यूट्रिशनल स्टेटस। एंड द डिजायर्ड आउटकम क्या होगा आपका? स्पेसिफिक एक्शन रहेगा, मतलब गेन 5 kg बाय अक्टूबर 30th। देन थर्ड प्लानिंग प्रोसेस इज नर्सिंग इंटरवेंशन। In that, a nursing intervention is any treatment that a nurse performs to improve patient health care. Nursing intervention क्या है? It is a treatment या फिर कोई ऐसा treatment है या फिर ऐसा care है जो कि patient का health को improve करने के लिए किया जाता है। So next is the types of nursing interventions. 3 types of nursing interventions are there: independent, second is dependent, then third is collaborative intervention. First, independent intervention are those activities that nurses are licensed to initiate on the basis of their knowledge and skills. मतलब इसमें एक licensed nurse अपने knowledge और skill के बेस पे care करती है, वो आता है हमारा independent, मतलब independently nurse work करती है. Then second में आता है आपका dependent interventions are एक्टिविटीज कैरिड आउट अंडर द ऑर्डर और सुपरविजन ऑफ अ लाइसेंस फिजिशियन। इसमें जो भी नर्सेस होती हैं अपना फंक्शन अंडर द सुपरविजन ऑफ लाइसेंस फिजिशियन करती है। और थर्ड इज कोलैबोरेटिव इंटरवेंशन आर एक्शंस द नर्स कैरिड आउट इन कोलैबोरेशन विद अदर हेल्थ टीम मेम्बर्स, मतलब नर्सेज जो भी एक्शन करती है वो कोलैबोरेशन में करती है, किसके कोलैबोरेशन में? विद अदर हेल्थ केयर टीम मेम्बर्स, मतलब नर्सेज दूसरे हेल्थ केयर टीम मेंबर्स के साथ मिलके इंटरवेंशन करती है। सो दीज आर द 3 नर्सिंग इंटरवेंशन टाइप्स, फर्स्ट इज इंडिपेंडेंट, सेकंड इज डिपेंडेंट, एंड द थर्ड वन इज कोलैबोरेटिव इंटरवेंशन। देन द लास्ट प्लानिंग प्रोसेस इज राइटिंग इंडिविजुअलाइज्ड नर्सिंग इंटरवेंशन। आफ्टर चूजिंग द एप्रोप्रिएट नर्सिंग इंटरवेंशन द नर्स राइट्स देम ऑन द केयर प्लान, मतलब जो भी आपका नर्सिंग इंटरवेंशन होता है उसको चूज करने के बाद जो नर्सेस होती है उसको एक केयर प्लान में कन्वर्ट करती है। जो केयर प्लान होता है इज अ रिटर्न, जो नर्सिंग केयर प्लान होता है इज अ रिटर्न और कंप्यूटराइज इंफॉर्मेशन अबाउट द क्लाइंट्स केयर, मतलब ये रिटर्न फॉर्म में भी हो सकता है फिर कंप्यूटराइज इंफॉर्मेशन होता है। सो इसमें क्या होता है, जो भी अप्रोप्रिएट इंटरवेंशन हम लोग चूज करते हैं उसको नर्सेस क्या करती हैं, केयर प्लान के रूप में बनाती है, और जो केयर प्लान रहता है रिटर्न फॉर्म में भी हो सकता है फिर कंप्यूटराइज फॉर्म में भी हो सकता है। सो आज हमने देखा द थर्ड कंपोनेंट ऑफ नर्सिंग प्रोसेस, प्लानिंग, नर्सिंग प्लानिंग देखा, नर्सिंग केयर प्लान देखा, इसमें हमने देखा डेफिनेशन ऑफ प्लानिंग, टाइप्स ऑफ प्लानिंग एंड प्लानिंग प्रोसेस। सो नेक्स्ट क्लास हम देखेंगे फोर्थ कंपोनेंट ऑफ नर्सिंग प्रोसेस। क्या है फोर्थ कंपोनेंट? फोर्थ कंपोनेंट इज इम्प्लीमेंटेशन। सो थैंक यू क्लास।